أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. This is Ghazala Amin with PRM 702, the Project Quality and Risk Management for your MSPM program. Quality تو ہو گئی اور اب ہم risk کی بارے میں بات کر رہے ہیں. جو چیز ہم نے شروع کی تھی آپ کی presentation number 17 یا lecture number 17 کے ساتھ, اور اس میں ہم نے بہت سے concepts دے دیئے تھے آپ کو. identification کی بات ہوئی تھی, risk register کی بات ہوئی تھی, اور identification میں categorization کی بھی بات ہم نے کی تھی. اچھا, رسک رجسٹر تک ہم نے لاسٹ ٹائم بات کی, اور اب ہم اس کو ایک طرح سے نٹ شیل میں ڈالنا چاہ رہے ہیں کہ رسک اسیسمنٹ میٹرکس. وی ول فوکس آل آر اٹینشن آن دا رسک اسیسمنٹ میٹرکس. کچھ اس ٹائی بیک کریں گے کہ جب ہم نے آئیڈینٹیفیکیشن کر دی, کیٹیگرائزیشن ہو گئی کہ کون سا رسک کہاں ہونا چاہیے, پھر ہم نے بات کی پرابیبلٹی کی, امپیکٹ کی, اینڈ دین دا سیویریٹی آف اٹ, یو نو دا پروڈکٹ آف دا لائکلی ہوڈ اینڈ دا امپیکٹ. وہ جو اس کا جو پروڈکٹ ہوتا ہے اس کو پھر ہم کس طرح سے میٹیگیشن اسٹریٹجی لا کے وہ جو سیویریٹی ہے اس کو کم کر سکتے ہیں. یاد کریں ہم نے اس پہ بات کی تھی. ایک ہم نے بہت اچھا سا آپ کو ایک ٹیمپلیٹ دیا تھا یا ایگزامپل دیا تھا, اسی کو اگر اب ہم رسک اسیسمنٹ میٹرکس میں کریں تو وین یو ہیو ٹو گو اینڈ ڈو کمیونیکیشن ٹو اپر اسٹیک ہولڈرز, اب اپنے اسپانسرز کو یا اپنے ٹیم ممبرس کو کس طرح سے دکھا سکتے ہیں کہ نمبر آف رسک اینڈ ویئر ڈز اٹ فال, از اٹ اے ہائی رسک پروجیکٹ, از اٹ اے کمپیریبلی لو رسک پروجیکٹ, یا یہ کہ اٹ از بلینڈ آف آل آف اٹ. تو یہ ایک بڑا ایک اچھا طریقہ ہے جو ہم اس کو شو کر سکتے ہیں ایک رسک اسیسمنٹ میٹرکس کے ساتھ. اینڈ اٹس اے بیوٹیفل پکٹوریل ڈپکشن آف everything that you've done in the past, I would say 3 or 4 lectures. So let's tie that together and I'll show you couple of, actually I'll show you 3 risk assessment matrix. اور بڑا اچھی طرح سے یہ سب چیزوں کو جو ہم نے بات کی ان کو ٹائی اپ کر لے گا, اور اس کے بعد لیکچر نمبر 24 میں ہم آر بی ایس کی بات کر لیں گے, یا ایکچولی اس کے بعد ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو کچھ تھوڑے سے پیپرز ریڈ کروائیں. آبویسلی یو آر ایم ایس اسٹوڈنٹس, بہت ضروری ہے آپ لوگوں کے لیے کہ آپ سمجھو کہ یہ ہو کیا رہا ہے, دنیا کیا کہہ رہی ہے. یو کین ڈو لاٹ آف سرچز, مگر میرا بھی فرض ہے ایز اے ٹیچر کہ آپ کو کچھ ایک دو پیپرز پڑھوائیں ایز پارٹ آف دا کلاس, تاکہ ایک طرح سے یہ جو ساری باتیں ہو رہی ہیں ان کو ادرس پرسپیکٹو میں بھی دیکھنا چاہیے ہم لوگوں کو. اور بڑا اچھا ہے, پی ایم فورم از اے ونڈرفل پلیس ٹو ایکچولی گیٹ سم آف دا پریکٹیکل ایکسپیرینسز, پریکٹیکل ایشوز اینڈ دا کازز اینڈ دا افیکٹس ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو جاتی ہے, تو ہم آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کریں گے. تو اس لیکچر میں لیٹس فوکس آل آر اٹینشن آن دا رسک اسیسمنٹ میٹرکس. یہ جو پہلا ہے, پہلے جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں, اس کو ٹیمپلٹ کہہ لیجئے, اس کو کوئی گائیڈ لائن کہہ لیں, جو بھی آپ کی مرضی, مگر رسک اسیسمنٹ میٹرکس, دس ول بی ون ایگزامپل آف نمبر آف ٹولس دیٹ کین اسسٹ یو وتھ یور رسک اسیسمنٹ پروسیس. اب رسک مینجمنٹ تو ہم نے کر لی, ہم نے رسک آئیڈینٹیفیکیشن بھی کر لی ہے, ہم نے رسک رجسٹر بھی بنا لیا ہے, ہم نے لائکلی ہوڈ اور امپیکٹ بھی کر لیا, اور اس کو یہ سب کرنے کے لیے ہم نے بہت سے ٹولز اینڈ ٹیکنیکس کو استعمال کیا ہے. برین اسٹارمنگ ہو سکتی ہے, چیک لسٹ ہو سکتا ہے, یا بہت ڈفرنٹ ڈفرنٹ طریقے ہیں. وی ہیو ٹاکڈ اباؤٹ اٹ ا لاٹ, سو آئی وڈنٹ وانٹ ٹو ویسٹ آل مائی انرجی آن ان دس پرٹیکولر لیکچر فوکسنگ آن دوز ٹیکنیکس. مگر وٹ ڈو یو نیڈ ٹو ڈو, نمبر ون, کنسیڈر واٹ کین گو رانگ. رسک کا جو بنیادی مقصد ہے یا مطلب ہے وہ یہی ہے کہ تھنگس دیٹ کین گو رانگ. ابھی ہوا نہیں ہے, اگر ہو جائے گا تو وہ تو ایشو بن جائے گا, ہم نے بہت دفعہ اس بارے میں بات کی ہے. سو کم اپ وتھ تھنگس دیٹ کین گو رانگ دیٹ کین ایکچولی نیگیٹولی افیکٹ یور پروجیکٹ. نمبر ٹو, ڈٹرمن ہاؤ بیڈ دی آؤٹ کم وڈ بی, دیٹ وڈ بی دا کانسیکوینس آف اٹ, دا امپیکٹ کنسیڈر. اگر وہ رسک ہو جاتا ہے تو ہاؤ سیویئرلی ول امپیکٹ یور پروجیکٹ. The word impact, اور اس کا جو دوسرا word use کیا گیا ہے وہ اس example میں جو آپ کے سامنے ہے وہ ہے consequence. Number 3, determine how likely it is to happen, اور اس کے لیے word ہم نے کیا یاد use کیا, likelihood.
और पहले हमने इसके लिए एक और वर्ड यूज किया था, वो था प्रोबेबिलिटी ऑफ इट हैपनिंग. नंबर फोर, जो चौथा लेवल होता है वो हम उसको कैलकुलेट करते हैं सिवियरिटी, और कैलकुलेट द रिस्क लेवल. रिस्क लेवल इज द प्रोडक्ट ऑफ टू थिंग्स, कॉन्सिक्वेंस एंड द लाइकलीहुड. प्रोबेबिलिटी टाइम्स द इम्पैक्ट, ये आपको दे देता है सिवियरिटी या रिस्क लेवल. रिस्क रजिस्टर में हमने पिछले लेक्चर में इसको बहुत अच्छी तरह से कवर किया था. नाउ लेट्स लुक एट इट फ्रॉम, एक तरह से पिक्टोरियली हम इसको किस तरह से डिपिक्ट करेंगे. अब इसको इन दिस लिटिल पिक्चर इन्होंने पांच उसमें किया है, फाइव लेवल्स इन्होंने दिए हैं, फाइव लेवल्स ऑफ कॉन्सिक्वेंसेज या इम्पैक्ट एंड फाइव लेवल्स ऑफ लाइकलीहुड या प्रोबेबिलिटी. नंबर वन, नंबर वन इज द लोअर लेवल. लोअर लेवल वुड मीन इनसिग्निफिकेंट लाइकलीहुड, हो सकता है कि कभी भी ये ना हो. ठीक, अच्छा, लाइकलीहुड पे फोकस करें तो नंबर टू, व्हाट वुड नंबर टू बी? देर इज अ माइनर और अनलाइकली चांस ऑफ इट एवर हैपनिंग, मगर वी आर गिविंग इट नंबर टू. नंबर थ्री इन द लाइकलीहुड सेक्शन विल बी पॉसिबल, हो सकता है हो जाए. हाँ, थोड़ा सा लगता है कि इम्प्रोबेबल है, बट हो सकता है कि हो भी जाए. नंबर फोर, द फोर्थ कैटेगरी विल बी लाइकली, लाइकलीहुड, लाइकली, इट मे हैपन. ओके, एंड देन नंबर फाइव, फाइव विल बी ऑलमोस्ट सर्टनली कैन अफेक्ट माई प्रोजेक्ट. ये तो हो गई पांच लाइकलीहुड की जो आपके स्क्रीन पे नजर आ रहा है. अच्छा, अब हम कॉन्सिक्वेंसेस की बात करते हैं. कॉन्सिक्वेंसेस में भी पांच लेवल्स हमने डिफाइन किए हुए हैं. अब ये जो पांच लेवल हैं, पहला जो हो गया वो तो हो गया इनसिग्निफिकेंट. इनसिग्निफिकेंट कॉन्सिक्वेंस अगर होता है, ये अगर इफ दिस पर्टिकुलर रिस्क हैपन्स, तो फिर द इम्पैक्ट टू माई प्रोजेक्ट कुड बी इनसिग्निफिकेंट, हो सकता है हो जाए. इट्स नॉट ऑन अ क्रिटिकल पाथ, इट मे टेक मी अ लिटिल बिट मोर टाइम, मगर जब होगा तो वो हो जाएगा एंड यू नो आई कैन गेट ओवर इट. नंबर टू, लाइक कॉन्सिक्वेंस विल बी माइनर. नंबर थ्री, मॉडरेट. नंबर फोर, मेजर. और जो आखिरी है द फिफ्थ वन, इज कैटेस्ट्रॉफिक टू माई प्रोजेक्ट. अगर ये रिस्क हो जाता है, इफ दिस रिस्क एवर हैपन्स, देन द इम्पैक्ट और द कॉन्सिक्वेंस टू माई पर्टिकुलर प्रोजेक्ट, इट विल बी कैटेस्ट्रॉफिक. ओके, अभी हम जो ये नंबर्स हैं इनकी बात अभी करते हैं, मगर इधर अगर देख लें कि कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं और लाइकलीहुड क्या है, उसके बाद फिर हम आपको उसके ऊपर ले जाएंगे. उससे पहले मैं थोड़ा सा आपको रिमाइंड भी कराऊंगी कि इफ यू कैन पुल इट अप फ्रॉम लेक्चर नंबर 22, पुल अप दैट टेम्पलेट दैट आई शोड यू, पुल अप दैट एग्जाम्पल दैट आई शोड यू फ्रॉम लेक्चर 22. एक रिस्क रजिस्टर था, फायर कंट्रोल का था या कुछ जिस तरह का, जिसमें हमने कैलकुलेट भी किया था और उसके बाद मिटिगेशन स्ट्रेटजी अप्लाई करने के बाद रिकैलकुलेट किया था हमने रिस्क लेवल. इट विल बी नाइस इफ यू हैव दैट हैंडी विथ यू व्हाइल वी आर एक्चुअली रिव्यूइंग दिस. अच्छा, कॉन्सिक्वेंसेस की बात करते हैं. कॉन्सिक्वेंसेस और द इम्पैक्ट. नंबर वन, कैटेस्ट्रॉफिक. डेथ और लार्ज नंबर ऑफ सीरियस इंजरीज, इन्वायरमेंटल डिजास्टर, ह्यूज कॉस्ट. वन थिंग टू रिमेंबर इज दैट द टूल और द टेम्पलेट आई हैव इन फ्रंट ऑफ मी is for an industry where if a certain risk happens, it can result in death of people. Agar aap IT ka koi kar rahe hain, to obviously your catastrophe would probably not mean, you know, death of people. Magar it could mean something equally severe for your project or equally catastrophic for your project. So ye jo definitions hain of catastrophic, major, moderate, minor and insignificant is should be defined based on the consequences of your organization and your project. Isi tarah se jab hum likelihood pe jate hain, how likely is it to happen, ya probability pe, almost certain, you can actually reuse it in every organization. Expected to occur in most circumstances, likely. Number two,
और एक्चुअली इन दिस लेवल वी आर गोइंग फ्रॉम 5, 4, 3, 2 एंड 1. सो नंबर 4 विल बी द लाइकली विल प्रोबेबली अकर इन मोस्ट सर्कमस्टांसेस. नंबर 3 पॉसिबल माइट पॉसिबली अकर एट सम टाइम. अभी नहीं हो सकता है, मे बी ड्यूरिंग द एग्जीक्यूशन. और सबसे बुरा रिस्क वो होता है जो एग्जीक्यूशन में होता है. रिमेंबर दैट बेल कर्व, सबसे ज्यादा कॉस्ट ह्यूमन रिसोर्स और जो रिसोर्सेज को यूज कर रहे होते हैं अलॉन्ग विथ कॉस्ट, वो हम लोग एग्जीक्यूशन फेज में यूज कर रहे होते हैं. तो पॉसिबल इज माइट पॉसिबली अकर एट सम टाइम. अनलाइकली कुड अकर एट सम टाइम. हो सकता है कि हो जाए, हो सकता है कि ये होगा. ठीक है. रेयर मे अकर ओनली इन एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस. बहुत रेयर है, अगर होगा तो हो सकता है कि बहुत कैटेस्ट्रॉफिक होगा. एक अच्छा एग्जाम्पल अगर इस वक्त मैं दे दूं आप लोगों को तो थोड़ा सा क्लेरिफाई हो जाएंगी चीजें. कोई भी आप प्रोजेक्ट कर रहे हैं और लेट्स अज्यूम कि कोई नेचुरल डिजास्टर होता है. अब अगर हम इस्लामाबाद रीजन की बात करते हैं और इस बेल्ट की बात करते हैं तो अर्थक्वेक या कोई नेचुरल डिजास्टर हो सकता है ना, एक प्रोबेबिलिटी है ना. द रेयरिटी और द लाइकलीहुड ऑफ इट हैपनिंग मे पॉसिबली बी वेरी रेयर. सो इट कुड बी नंबर 1. मगर अगर वो इम्पैक्ट होता है, इम्पैक्ट उसका क्या होगा, कैटेस्ट्रॉफिक हो सकता है. ठीक है. बिकॉज जो भी आप काम कर रहे हैं, लेट्स अज्यूम कि आप कोई ऐसा काम कर रहे हैं जो जो टर्बुलेंस इन लैंड कैन एक्चुअली अफेक्ट योर रीडिंग्स, बिकॉज बहुत सिग्निफिकेंट है. इट नीड्स टू बी इन अ स्टेबल प्लेस. एनी चेंजेस, एनी टर्बुलेंस कैन एक्चुअली अफेक्ट द रीडिंग एंड विल पुश यू बैक सेवरल वीक्स. हो सकता है ना कि इस तरह का भी कोई आप काम कर रहे हैं. तो इन दैट सिचुएशन लाइकलीहुड विल बी नंबर 1. But the impact of it, the consequence of if it happens, will be catastrophic or number 1. Number 5. ये जो number 1 से number 5 से मैं बहुत confuse कर रही हूँ अपने आप को भी और शायद आपको भी कर रही हूँ. मगर बात यह है कि we need to be very clear in our head कि हम जिस तरह से भी define करें, it's up to us. Okay? मगर अब जब हम इसको define कर लेंगे तो risk assessment matrix we need to be वेरी वेरी क्लियर कि फ्रॉम प्रोजेक्ट टू प्रोजेक्ट और प्रोजेक्ट विद इन द ऑर्गेनाइजेशन दीज डेफिनेशन स्टे द सेम. अगर वन इज रेयर और इनसिग्निफिकेंट देन वन स्टेज रेयर एंड इनसिग्निफिकेंट. ये नहीं कि आपने आज रेयर और इनसिग्निफिकेंट के लिए वन किया और अगले प्रोजेक्ट में ऑल ऑफ अ सडन वन इज कैटेस्ट्रॉफिक एंड ऑलमोस्ट सर्टन. ये आप नहीं कर सकते हैं. ठीक है. When we talk about scale of 1 to 5, 1 is the lower end, 5 is the higher end. ठीक है. So from this point onwards, let's assume that 1 is the lower end and 5 is the higher end. इसी में हमने इसी scale पे likelihood को भी कर लिया और consequence को भी कर लिया. Within that, अब हम बात कर रहे हैं, हमने likelihood और इम्पैक्ट की बात कर ली, कॉन्सिक्वेंस की बात कर ली. अब इनका जो प्रोडक्ट होगा, अब हम प्रोडक्ट के बारे में बात करते हैं. रिस्क स्कोर 9 to 10, द रिस्क स्कोर इज एक्सट्रीम, इमीडिएट एक्शन विल बी रिक्वायर्ड. 7 to 8 इज हाई, एक्शन प्लान रिक्वायर्ड, सीनियर मैनेजमेंट अटेंशन इज नीडेड. और हमने इसको कलर दिया है येलो का. ग्रीन मॉडरेट, स्पेसिफिक मॉनिटरिंग और प्रोसीजर्स आर रिक्वायर्ड, मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी मस्ट बी स्पेसिफाइड. 2 to 4 इज लो, मैनेज थ्रू रूटीन प्रोसीजर्स. अब अगर हम इसको देखते हैं कि अभी इस वक्त हम क्या बात कर रहे हैं, अगर 5 और 5 है, ऑलमोस्ट सर्टन कोई भी रिस्क है और उसको हम कर रहे हैं, ऑलमोस्ट सर्टन भी है और कैटेस्ट्रॉफिक भी है. 5 times 5 है, इट्स 25. अगर अभी इसको वक्त हम काउंट करें तो इस पर 25 बॉक्सेस हैं हमारे पास. वेयर डू यू थिंक दैट विल गो? Catastrophic impact
almost certain, जो left most corner जो आपको नजर आ रहा है उधर, जहां पे number 10 लिखा हुआ है, that is where it will go. Okay, 10 यहां पे चला जाएगा catastrophic में. अब आपका risk score है, ये तो कहीं से हमने लिया है ना. They are thinking के almost certain and catastrophic एक साथ नहीं हो सकता. मगर अगर आप assume कर लें कि 20 to 25 risk score is immediate action required, then this is where it will go. Anything that falls in that category between the severity of 20 to 25 will be extreme red, will go in that corner. इसी तरह से हम सारे जो severity हैं उनको डाल देंगे. Think of rare and insignificant. Rare and insignificant will be a 1. That will fall here. Okay? बहुत clear है, बहुत simple सी एक चीज है. इसको हम इस तरह से बना लेंगे. और ये जो पूरा risk assessment matrix है, will give you a color depiction of what you are trying to do. ठीक है? अब थोड़ा सा ये based on this, अगर अब आप लोगों के पास लेक्चर नंबर 22 का निकाला हुआ है, अगर आप लोगों ने फायर कंट्रोल वाला मेरे ख्याल में था, तो लेट्स पुल इट आउट एंड लेट्स रिव्यू इट टुगेदर एंड लेट्स पुट इट अंडर द इंस्पेक्शन ऑफ हम लोग उसका रिस्क असेसमेंट मैट्रिक्स किस तरह से करेंगे. लेट्स गो इन एंड डू दैट. अब ये जो आपके पास रिस्क रजिस्टर आपको नजर आ रहा है, लेट्स पुट दैट इन दैट पर्सपेक्टिव. अब 4 है, 1 to 4 इन्होंने दिया है आपको इम्पैक्ट रेटिंग, ठीक है, और लाइकलीहुड भी थी 1 to 4. अगेन रिमेम्बर, यू कैन यूज इट टू एनी सेवियरिटी लेवल. जो हाईएस्ट नंबर है यहां पे वो 4 है और लाइकलीहुड का भी 4 है, तो मैक्सिमम जो आपका हो सकता है वो 16 हो सकता है. ठीक है, विद दैट रिस्क रेटिंग की अगर हम बात करते हैं, तो वेयर डू यू थिंक 8 विल गो? 8 विल प्रोबेबली बी इन बिटवीन. और सबसे ज्यादा जो है 4 एंड 4 जो है वो 16 है, विच इज एक्सट्रीमली टुवर्ड्स योर अपर लेफ्ट हैंड कॉर्नर. ठीक है, अपर लेफ्ट हैंड कॉर्नर पे आपका आ जाएगा कलर, उसका रेड हो जाएगा. अब 4 है, इम्पैक्ट इज हाई, जिस तरह से मैंने अभी वो आप लोगों को नेचुरल डिजास्टर की बात की थी, बट द लाइकलीहुड ऑफ इट हैपनिंग इज 2. तो 8 है, 8 विल बी समवेयर इन द मिडल. ओके, हो सकता है कि अगर जैसे हमने 5 कलर्स की बात की थी कि रेड भी कर दिया था, रेड के बाद हमने येलो और ग्रीन एंड ब्लू किया था, और बीच में भी एक कलर था. सो बेस्ड ऑन दैट आप ये जो रिस्क रेटिंग है उसको डाल देंगे. 16 से मे बी 11 या 12 तक इज एक्सट्रीम रेड, और उसके नीचे जितने भी हैं, जहां भी आते हैं, आप उनको इसके अंदर डाल दीजिएगा अपने रिस्क असेसमेंट मैट्रिक्स के अंदर. उसके बाद जैसे देखें 4 इज ग्रीन, और अगर 1 and 1 है तो दैट विल बी अ ब्लू, इट विल बी अ नॉन कॉन्सिक्वेंशियल काइंड ऑफ, कि इम्पैक्ट भी उसका बहुत लो है और जो उसका वो लाइकलीहुड है वो भी बहुत लो है, यानी कि अगर होता भी है तो इट विल नॉट अफेक्ट माई प्रोजेक्ट. नाउ डज द अपर स्पॉन्सर नीड टू नो अबाउट दिस पर्टिकुलर? Yeah, tell them that majority of our risks are actually the blue one, magar there are few that can actually hit your being really red. Magar isme agar hum iska ye example dekhe to isme humko koi nahi nazar aa raha red. Most are falling into the orange or the yellow kind of categories, and some are even green categories. So with that hum log, hopefully this is pretty clear ki humne kahan dalna hai aur kitna dalna hai. ठीक है, विद दैट लेट्स मूव ऑन टू सीइंग अदर रिस्क असेसमेंट मैट्रिक्स. बहुत से हैं इस वक्त मार्केट में, पता है अभी आप लोग गूगल भी कीजिएगा तो आपको और भी मिल जाएंगे, मगर टू अंडरस्टैंड एंड फोकस योर अटेंशन टू अंडरस्टैंडिंग व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट, यूजिंग दैट एंड देन यूजिंग इट एट योर वर्क प्लेस, दैट मेक्स इट अ डिफरेंस. थोड़ा बहुत मुश्किल है हम लोगों के लिए भी ये काम, बिकॉज मैं चाह ये रही हूं कि आपको प्रैक्टिकली करवाऊं, और बींग इन अ वर्चुअल कैंपस सिचुएशन, it is really we are dependent and reliant on you to make sense out of this whole thing. So hopefully agar aap saath saath karte ja rahe hain, aur hopefully saath saath agar aap practice kar rahe hain,
तो थिंग्स विल बी वेरी इजी फॉर यू टू अंडरस्टैंड. इफ यू स्किप लेक्चर्स, इफ यू स्किप हियरिंग व्हाट वी आर ट्राइंग टू टेल यू, देन यू लॉस्ट अ मेजर चंक ऑफ दिस. ओके, सो लेट्स गो लुक एट अदर थिंग्स. नाउ वी आर गोइंग टू लुक एट अनदर रिस्क असेसमेंट मैट्रिक्स. अगेन दिस वॉज पुल्ड आउट फ्रॉम द नेट, तो इट्स ओनली फॉर एजुकेशनल पर्पसेस, मगर एक बड़ा एक अच्छा एक अंडरस्टैंडिंग देता है. एक तो हमने कलर डिपिक्शन देख ली इस वक्त. आई एम श्योर कि मैंने जब रिस्क रजिस्टर के साथ उसको कनेक्ट किया तो आप लोगों को समझ आ गया होगा. करने की जरूरत है, एक दफा सोचने और समझने की भी जरूरत है. अब दूसरा देख लेते हैं. दिस रिस्क असेसमेंट मैट्रिक्स इज प्रोवाइडेड एज अ गाइड टू असिस्ट द रिसर्चर इन डेवलपिंग अ रिस्क असेसमेंट to incorporate in the SOP, the standard operating procedure for their, you know, wo jo bhi hai, semiconductor tool hai. A risk assessment must clearly define the source and nature of all potential hazards and people who may be affected by them. Hum log baat kar rahe hain likelihood aur impact ki is waqt. This assessment must be performed and significant findings recorded by a person or persons who are adequately trained and competent to perform such duties. The first step in performing a risk assessment would be to identify all hazard events. Theek hai? Anything that can negatively affect your project, hazardous events that could potentially be associated with the operation and maintenance of the tool. Some examples are, अच्छा ये बहुत अच्छा इन्होंने रिस्क असेसमेंट मैट्रिक्स से पहले एक डेफिनेशन सी दी है और वो इसको सब करके रिस्क क्या हो सकता है. और अब इनके देखें कि इन्होंने अपने रिस्क को किस तरह से आइडेंटिफाई किया है. डेथ ड्यू टू इलेक्ट्रोक्यूशन और एचपीएम रिलीज, व्हाट डू यू थिंक दिस इज? दिस इज कैटेस्ट्रॉफिक. लॉस ऑफ टूल ड्यू टू इलेक्ट्रिकल फायर, लाइकलीहुड ऑफ इट हैपनिंग, यस. और कितना होगा? मॉडरेट हो सकता है या हाई हो सकता है. लॉस ऑफ लैब और बिल्डिंग ड्यू टू पायरोफोरिक रिलीज, अब केमिकल रिलीज हो गया, यू कैन एक्चुअली लूज इट. बोन और आई डैमेज ड्यू टू हाइड्रोफ्लोरिक एसिड एक्सपोजर. ऑब्वियसली ये जो हम केमिकल के साथ डील करते हैं ये ज्यादातर कैटेस्ट्रॉफिक हो सकता है. बर्न ड्यू टू कॉन्टैक्ट विद एक्सपोज्ड आरएफ कंडक्टर. Chamber pump destruction due to incompatible chemicals. Shock due to contact with exposed conductor. We are talking about issues that are really high risk now. Aur ye jo bhi project ho raha hai, obviously you need to identify. You cannot say ke jab aayegi to dekha jayega. This is not the kind of project. Aur ye bahut acha example isliye bhi lag raha hai mujhe ke वी कैन एक्चुअली यूज दिस टू अंडरस्टैंड कि कोई भी इनसिग्निफिकेंट रिस्क नहीं होता है. हाँ, कंपेयर इफ यू कंपेयर टू दीज रिस्क, हो सकता है आप सोच रहे होंगे कि अरे ये जो मैं प्रोजेक्ट कर रहा हूं उसके जो रिस्क हैं वो तो इसके नजदीक भी नहीं जा रहे हैं. मगर फॉर एवरी ऑर्गेनाइजेशन दोज रिस्क आर कैटेस्ट्रॉफिक इन देयर ओन टर्म्स, इन देयर ओन कंडीशंस. सो ये तो बहुत ऑब्वियसली केमिकल है और ह्यूमन लाइफ है, इट्स इन अ लैब. एक और बड़ा खराब सा रिस्क है विच ऑब्वियसली नीड टू बी मॉनिटर्ड वेरी केयरफुली. इट्स अ गुड एग्जाम्पल बिकॉज दीज आर रिस्क दैट नीड्स टू बी मॉनिटर्ड, मिटिगेटेड एंड टेकन केयर ऑफ. ये कभी भी इस तरह के जो रिस्क हैं इनको इश्यू नहीं बनने दिया जा सकता है इन दिस पर्टिकुलर एग्जाम्पल. बर्न्स ड्यू टू एसिड स्पिल, mixing of incompatible chemicals, release of chemicals during routine operation or maintenance activities, minor cut on extremity due to sharp edge. ab agar baki agar aap risk dekhe aur aap is wale risk ko dekhe to aap kahenge ki minor cut, acha ye to ho jayega, probably green category mein hum isko dal denge. then skin irritation due to contact with solvents. तो ये भी एक तरह से डिपेंडिंग ऑन व्हाट द अदर रिस्क्स आर, ये वाला रिस्क विल बी इन अ ग्रीन कैटेगरी. इनमें रेड, देर आर सो मेनी रेड्स के काफी जिनको किसी और सिचुएशन में जिसको हम रेड कंसिडर करते हैं, मगर कंपेयरिंग ऑल आर रिस्क्स वी आर थिंकिंग कि ये जो स्किन इरिटेशन है या छोटा सा माइनर कट है, ये जो चीजें हैं ये तो ग्रीन है. अगर हो भी जाती हैं तो वील थिंक कि अच्छा इट्स पार्ट ऑफ आवर जॉब. आई होप नॉट, मगर इनमें से कोई भी
जो रिस्क है इसको हम लोग इश्यू नहीं बनने देना चाहिए हम लोगों को. द नेक्स्ट स्टेप वुड बी टू डिटरमिन द सिवियरिटी ऑफ ईच हैजर्ड इवेंट अकॉर्डिंग टू द फॉलोइंग डेफिनेशन. अच्छा, अब इसको हम लुकिंग एट अ केमिकल फैक्ट्री, केमिकल लैब, एंड द कॉन्सिक्वेंसेज आर ह्यूज. द इम्पैक्ट ऑफ द कॉन्सिक्वेंसेज आर एक्चुअली रिजल्टिंग इन somebody's डेथ, somebody's bone लॉस, किसी की आई डैमेज हो रही है, स्किन इरिटेशन हो रही है. कंपेयर, थिंक ऑफ दोज थिंग्स एंड थिंक ऑफ द डेफिनेशन ऑफ कैटेस्ट्रॉफिक, सिवियर, मॉडरेट और माइनर. ठीक है, फॉर दिस पर्टिकुलर एग्जाम्पल, दिस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन, वॉट इज कैटेस्ट्रॉफिक? वन और मोर फैटेलिटीज, सिस्टम और फैसिलिटी लॉस, केमिकल रिलीज विथ अक्यूट लास्टिंग इन्वायरमेंटल और पब्लिक हेल्थ इम्पैक्ट. ये तो कोई बहुत अजीब और गरीब सा केमिकल रिएक्शन हो रहा है यहाँ पे. सो फॉर ऑल ऑफ यू हु आर लिसनिंग, आई थिंक थोड़ा सा आपका इंटरेस्ट भी डेवलप हो गया होगा एंड यू नो फोकस ऑन दिस. फॉर सिवियरिटी, डिसेबलिंग इंजरी और इलनेस, मेजर सब सिस्टम लॉस और फैसिलिटी डैमेज, केमिकल रिलीज विद टेम्पररी इन्वायरमेंटल और पब्लिक हेल्थ इम्पैक्ट, दैट इज स्टिल इन द कैटेगरी ऑफ सिवियर. सो इफ दैट इज फोर, देन दिस इज थ्री, द नेक्स्ट वन इज टू एंड देन द वन. मॉडरेट, मेडिकल ट्रीटमेंट और रिस्ट्रिक्टेड वर्क एक्टिविटी, ओशा रिकॉर्डेबल. माइनर सब सिस्टम लॉस और फैसिलिटी डैमेज, केमिकल रिलीज ट्रिगरिंग एक्सटर्नल रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट्स. माइनर और वन विल बी द फर्स्ट एड ओनली, नॉन सीरियस इक्विपमेंट और फैसिलिटी डैमेज, केमिकल रिलीज रिक्वायरिंग ओनली रूटीन क्लीन अप विदाउट रिपोर्टिंग. मे बी वी डोंट इवन नीड टू डू रिपोर्टिंग ऑन दिस. सो फोर, थ्री, टू एंड अ वन. हमने जो पिछला एग्जाम्पल देखा था उसमें यही सारी कैटेगरीज थी मगर फाइव लेवल्स पे थी, फाइव, फोर, थ्री, टू, वन. आप चाहे फोर करें, वन टू फाइव करें, वन टू फोर करें, वन टू टेन खैर नहीं करना चाहिए, रिस्ट्रिक्ट योर सेल्फ टू वन टू फाइव और वन टू फोर. ओके, अच्छा ये तो हमारे हो गए ये वाले डेफिनेशन. अब लाइकलीहुड पे अगर हम फोकस करते हैं, लाइकलीहुड इस वक्त इन्होंने चार नहीं, इन्होंने वन टू फाइव दिया है. सबसे ज्यादा इन्होंने किया है कि फ्रीक्वेंट, मोर देन फाइव टाइम्स पर ईयर, अगर ये अकरेंस हो रही है पांच दफा से ज्यादा एक साल में, इन 365 डेज, इफ इट्स फाइव और मोर देन दैट इज कंसिडर्ड फ्रीक्वेंट. लाइकली मोर देन वंस पर ईयर बट नो मोर देन फाइव टाइम्स पर ईयर. पॉसिबल, मोर देन वंस इन फाइव ईयर्स, एक दफा से ज्यादा हो सकता है पांच सालों में, बट एक साल में एक दफा से ज्यादा नहीं होना चाहिए. बहुत प्यारा इन्होंने एग्जाम्पल दे के क्लेरिफाई कर दिया कि वॉट इज द लाइकलीहुड. ये नहीं कि मेरे और आपके, चार प्रोजेक्ट मैनेजर्स हैं, फॉर अस लाइकलीहुड वर्ड मीन्स डिफरेंट, है ना. तो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का क्या काम है, एक तरह से स्टैंडर्डाइज कर देना प्रोसीजर्स को. अब जो भी प्रोजेक्ट मैनेजर आता है इस ऑर्गेनाइजेशन में, तो वी विल ऑल, वी मीनिंग ऑल ऑल द प्रोजेक्ट मैनेजर्स विल फॉलो द सेम कैटेगराइजेशन. वन मीनिंग समथिंग, one means the same for me and her and her, two means the same for all of us being the project managers, taki jo documentation ho wo standard documentation ho. Then unlikely, no more than once in 10 years. dekhen ki hum kis tarah ke material se deal kar rahe hain, hum kis tarah ka project kar rahe hain. इसमें अनलाइकली का मतलब ये नहीं होता है कि एक दफा हो जाए साल में तो कोई बात नहीं, इट्स अनलाइकली. नॉट मोर देन वंस इन 10 ईयर्स, वी आर टॉकिंग अबाउट लॉन्ग टाइम. यूजिंग दैट इंफॉर्मेशन, नाउ लुक एट, वेरी सिमिलर टू व्हाट वी जस्ट सॉ, नाउ वी आर गोइंग टू लुक एट दिस लिटिल टेबल. सिवियरिटी इज ऑन योर लेफ्ट हैंड साइड, यू सी इट ओवर देयर. Catastrophic, severe, moderate and minor. 4, 3, 2 and 1. The likelihood is frequent, likely, possible, rare and unlikely. Frequent being 5, likely being 4, 3, 2
and a 1. Any risk defined as critical or high are likely considered unacceptable and undesirable, and corrective action needs to be taken now to reduce these risks or to eliminate or to minimize them altogether must be taken prior to installing and working with that particular tool or that particular chemical. अगर आपको लग रहा है कि catastrophic और frequent है, then it's a no-no right there. अगर severe और likely भी है, देखें ये color बहुत slowly and gradually आप देख रहे हैं कि move हो रहा है. You see the red. Red means I cannot proceed further. I need to fix it right now. I need to eliminate, not just minimize. The oranges, the mediums, जिसको हम medium consider कर रहे हैं, minor और frequent के नीचे आ रहा है, likely में भी आ रहा है, और possible में भी, जहां जहां आप वो color transition देख रहे हैं to orange, I need to, अगर eliminate नहीं, तो I need to minimize that. Rare में, अब हम आ जाएंगे, जब हम yellow में आ जाते हैं, तो we are talking about, you know, okay, I need to take care of it, I need to keep going on. Unlikely will be slight. ये जो categorization है, अब आपके पास कितने हो गए? Altogether, एक possibility हो सकती है, या काफी हो सकता है, उसमें ये भी हो सकता है कि आप catastrophic और frequent कोई काम हो रहा हो. That will be highly red. इसी तरह से, जो number ranking होती है, वो अभी हम दे सकते हैं, जैसे पिछली दफा भी हमने आपके साथ शेयर किया था, कि 16 to maybe, what do you think will it would be? Severe भी हो सकता है और likely भी हो सकता है. तो 3 times 2, right? और 3 times 4, 12. So 12 to 16 will be critical. इसी तरह से हम उसको कर रहे हैं. Moderate जो है, वो है 3 और 2 times 4. इसी तरह से हम उसको categorization को दे रहे हैं with color, color association के साथ हम उसको कर रहे हैं. बड़ा आराम से आप ये risk assessment matrix बना सकते हैं. अच्छा, ये हो गई color depiction. If we start off from this, तब फिर आपके लिए बड़ा आसान हो जाएगा. 16 जितने 16 categories हैं, आप उसमें लिख दीजिए कि 16 में, for example, catastrophic and frequent में, अगर आप पास 4 या 5 risks हैं, तो आपने उसमें 5 डाल दिया. अगर आपके पास, you know, 5 times 3 है, या 15 में आ रही है, तो that is still critical, मगर कितने हैं, वो सारे आपने डाल दिए. एक picture view में, जब आप management को ये risk assessment matrix देते हैं, and if all of your risks are kind of falling in there, under the really deep reds, so all of a sudden, this is an eye-opener saying that something is very wrong here. Okay? I have more risk and I need to take care of the risk. I need to kind of stop moving forward and take care of these, chahe unko minimize kare ya eliminate kare. Agar aapke paas zyada tar jo risks hain, wo green categories mein aa rahe hain ya even in yellow categories aa rahe hain, to you can say, okay, let's keep moving ahead. Magar come up with resolutions ya come up with mitigation strategies or action steps which will reduce them. Ek aur cheez jo achhi cheez abhi main aapko yaad dilati jaun, ke humne kaha tha na ki risk is a continual process. Risk is a continual process. What we need to do is continue to monitor these. Agar humne koi action steps devise kar liye hain, to we need to look at again the severity and the likelihood. Aur jo bhi likelihood on impact hota hai, aur jo severity ka jo count hota hai, agar wo kam hota ja raha hai, to we need to update this risk assessment matrix. Ho sakta hai shuru mein there were more on the red side and very few on the green and the yellow, magar jab humne wo steps ko implement karna shuru kar diya, to wo jo reds hain वो अब नीचे जाना शुरू कर रहे हैं, greens and yellows में चले जा रहे हैं. Okay, so with that in our head, let's move forward and see के risk assessment matrix के बाद हम क्या करते हैं. Okay,
एक और एग्जांपल भी यूज कर लेते हैं ताकि ये चीज बड़े क्लियर हो जाए आप लोगों के दिमागों में, ताकि मूविंग अहेड दिस इज रियली काइंड ऑफ पुटिंग इट ऑल टुगेदर. आपने आइडेंटिफिकेशन के बाद जब एक रिस्क रजिस्टर आपके हाथों में आ जाता है तो उसमें बहुत सी चीजें आ जाती हैं. उसमें आइडेंटिफिकेशन ऑफ रिस्क भी हो गया, कैटेगराइजेशन भी हो गया, उसमें में क्या आपने लाइकलीहुड का कॉलम भी दे दिया, प्रोबेबिलिटी का कॉलम भी दे दिया और सिवियरिटी को भी कैलकुलेट कर दिया रिस्क रजिस्टर के साथ एज अ टॉप कवर पेज. अगर आपके पास रिस्क असेसमेंट मैट्रिक्स है इस तरह का जो अभी आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, दैट कैन बिकम द कवर पेज ऑफ इट, ताकि एक नजर में अपर स्पॉन्सर्स कैन एक्चुअली सी कि ये हो क्या रहा है, वेयर इज माई रिस्क ट्रांजिशनिंग. Wonderful, wonderful documentation for the project manager to say कि देखे a year ago when we started we had so many high reds and now slowly and gradually because we've devised wonderful implementation steps to reduce the impact of the risks, now I am seeing more of my risks in yellows and the green area. तो एक तरह से confidence देता है project manager की ability पे to take care of issues before it happens, take care of risks before they become issues. And I will not, as a project manager, it's a guarantee that you're giving to your project sponsor that I will not let or allow these risks to become issues, and better still, I will not allow these issues to actually move into the change category where it affects my end date, my cost, or better still, the scope of the project. You know, with this, let's look at one more document and see what we have under risk assessment. इस वक्त हमने आपको तीन documents दिए हैं. एक तो दो जो हमने cover कर दिए risk assessment के, ये वाला जो risk assessment matrix है, this is from Government of South Australia and it's coming out from the Department of Education and Children's Services. दो जो हमने बात की थी उनमें से एक जो था वो सेमी कंडक्टर टूल वाला, वो तो ऐसा था कि इफ इट हैपन्स, इफ द रिस्क हैपन्स, इट रियली इज फेटल, ऑब्वियसली वेरी कैटेस्ट्रॉफिक. मगर अगर हम पाकिस्तानी किसी चीज को नजरअंदाज कर रहे हैं इस वक्त, तो वो मेरे ख्याल में शायद एजुकेशन को. तो इट्स अ गुड एग्जाम्पल टू सी के ये भी जो इनका भी एजुकेशन डिपार्टमेंट में भी देर आर रिस्क, हमारे प्रोजेक्ट में भी रिस्क होते हैं, लाइकलीहुड भी होता है और कॉन्सिक्वेंस भी होता है. शायद हम लोग इस चीज को करना भूल जाते हैं बिकॉज वी अगेन अज्यूम के ये तो यू नो, जब अगर किसी की जान नहीं जा रही या किसी को स्किन बर्न नहीं हो रही या किसी का आई डैमेज नहीं हो रहा है तो ये कोई रिस्क नहीं है. आई थिंक सोशल सर्विस प्रोजेक्ट जो होते हैं, इनके जो इम्पैक्ट होते हैं और इनके कॉन्सिक्वेंसेज जो होते हैं, they have a far reaching effect not just on us but on our society, on our progress and also on our country. So bada ek acha sa example hai, we took it out or let's see ke inhone kis tarah se define kiya hua hai these different categories ko. Determining the level of risk, this particular document can be used to identify the level of risk and helps to prioritize any control measure. And what control measure are we talking about here? We are talking about the risk control measure. How do I implement this and take care of this particular risk? Consider the consequences, theek hai, the impact and likelihood. Likelihood or the probability for each of these identified hazards or risks and use the table to obtain the risk level. ठीक है, जो रिस्क लेवल क्या हो गया इस वक्त, जो दूसरा वर्ड हम यूज करते आ रहे हैं वो है सिवियरिटी. कॉन्सिक्वेंस, लाइकलीहुड एंड द रेटिंग और द रिस्क लेवल. द लाइकलीहुड, अब इन्होंने इसको 1, 2, 3, 4, 5 के बजाय ABCDE किया है. कॉन्सिक्वेंस को इन्होंने किया है 1, 2, 3, 4, 5. अब इसमें हम लोग कर रहे हैं थोड़ा सा इसकी शक्ल चेंज हो गई है बिकॉज हम लोग कैटेस्ट्रॉफिक को उधर से शुरू करते थे और फिर इधर ले जाते थे, ताकि इधर जो था दैट वॉज द हाइएस्ट रेड. अब इसमें जो आप देख रहे हैं थोड़ा सा लेफ्ट एंड राइट का चेंज है, मगर मोर द मेरियर. ज्यादा आप देखेंगे आपको पता चलेगा कि रिस्क असेसमेंट मेट्रिक्स को आप जिस तरह से चाहें यूज कर सकते हैं.
द की इज टू अंडरस्टैंड व्हाट यू आर डूइंग. ओके, अच्छा, ए बी सी डी ई ऑलमोस्ट सर्टन टू अकर इन मोस्ट सर्कमस्टांसेस. ए व्हाट इज इट फॉर एवरीथिंग दैट वी हैव डन इन द पास्ट. अभी जो दो तीन मैट्रिक्स में वो है, ये है वन. ना ये एक्चुअली हो गया, आई एम सॉरी, दिस विल बी द फाइव. फोर, likely to occur frequently and they are giving it a letter B. C, 3, possible and likely to occur at some time. D or 2, unlikely to occur but could happen. E, may occur but only in rare and exceptional circumstance. And this will be your 1. 5 से 1 आपका लाइकलीहुड चला गया. द कॉन्सिक्वेंस और द इम्पैक्ट विज गोइंग फ्रॉम 1 थ्रू 5. सो ये जो लाइकलीहुड और कॉन्सिक्वेंस हो गया है, ये थोड़ा सा आपको डिफरेंट नजर आ रहा है, बट इट्स द सेम थिंग. अच्छा, लेट्स गो एंड लुक एट एक्सट्रीम एक्स, हाई एक्स. अब वही है कि ये 5 जो आपको नजर आ रहा है, 5 कैटेस्ट्रॉफिक है और जो ई है वो 1 है. तो 5 टाइम्स 1 जो सिचुएशन है वो हाई है, मगर एक्सट्रीम एक्स नहीं है. वो जो सबसे ऊपर आपको नजर आ रहा है वो है 5 टाइम्स 5, 25. तो ये जो बॉक्सेस हैं वो 5 हैं, ठीक है, 25 है, आई एम सॉरी. सो एक्सट्रीम एक्स जो है 5 एंड 5. हाउ टू प्रायोरिटाइज द रिस्क रेटिंग. Once the level of risk has been determined, the following table may be of use in determining when to act or when to institute the control measures. In extreme situation, what, and now what do I consider extreme? 5 times 5, jisko hum keh rahe hain, theek hai? Act immediately to mitigate the risk, either eliminate, substitute or implement engineering control measures. What is high? इस वक्त हम, if you look at this, हम लोग कह रहे हैं कि what is extreme? Extreme is still under kind of 15 to 25 जितने भी numbers हो रहे हैं, उसको हम कह रहे हैं कि ये extreme है, ठीक है? ऊपर अगर आपको नजर आ रहा है तो 3 times the 5, 15 ये जो category है वो भी एक्सट्रीम ही है. अच्छा, उसके नीचे जब हम जाते हैं तो हम कहते हैं हाई. एक्ट इमीडिएटली टू मिटिगेट द रिस्क, इधर इलिमिनेट, सब्स्टिट्यूट और इम्प्लीमेंट इंजीनियरिंग कंट्रोल मेजर्स. इफ दीज कंट्रोल्स आर इमीडिएटली एक्सेसिबल, सेट अ टाइम फ्रेम फॉर देयर इम्प्लीमेंटेशन एंड एस्टैब्लिश द इंटरिम रिस्क रिडक्शन स्ट्रेटजीज फॉर द पीरियड ऑफ द सेट time frame. So that will be your high. Okay, high kidhar hogi? Jo sabse lowest agar humko nazar aa raha hai, to ye 2 times 4 hai, 8 pe aa raha hai, ya 3 times 3 ya to 9 ho gaya, aur so on so forth. So jo lowest hai wo yahan pe aa gaya hai, that is 2 times the 4, 8. 8 से हम चले जा रहे हैं, मेरे ख्याल में 12 तक जा सकते हैं या 2 टाइम्स 5 10 तक जा सकते हैं, ठीक है. सो इसी तरह से हम कैटेगराइज करते हैं. जो नेक्स्ट कैटेगरी है वो उसको हम लोग बना रहे हैं मीडियम पे, या मीडियम इज व्हाट, मीडियम इज द मॉडरेट. जो हाईएस्ट है वो है 1 टाइम्स, विच इज द इनसिग्निफिकेंट इम्पैक्ट, 2 नंबर 2 और लाइकली टू अकर फ्रीक्वेंटली. सो जो 2 है, 2 इज हियर, और जो सबसे हाई है, हाई उसका वो है, ये 3 टाइम्स 5 है, विच इज द 15. ये भी हमारा मॉडरेट ही में जा रहा है. लाइकली टू अकर फ्रीक्वेंटली नंबर 2 और नंबर 3, ये जो है मॉडरेट है ये, या इनसिग्निफिकेंट है. इसी तरह से हम डिवाइड कर रहे हैं. मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल हो गया है आप लोगों को विजुअली बताना, बिकॉज यू गाइज आर लिसनिंग, मगर अगर आप कैलकुलेट करना शुरू कर दो तो इट विल बिकम ईजियर फॉर यू टू मैनेज.
अच्छा मीडियम हो गया. अब लेट्स टॉक अबाउट, नहीं लेट्स टॉक अबाउट द मीडियम. टेक रीजनेबल स्टेप्स टू मिटिगेट द रिस्क अंटिल एलिमिनेशन सब्स्टिट्यूशन और इंजीनियरिंग कंट्रोल्स कैन बी इम्प्लीमेंटेड इंस्टीट्यूट एडमिनिस्ट्रेटिव और पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट कंट्रोल्स. दीज लोअर लेवल कंट्रोल्स मस्ट नॉट बी कंसिडर्ड परमानेंट सोल्यूशंस. The time for which they are established must be based on risk. At the end of the time, if the risk has not been addressed by elimination, substitution or engineering controls, a further risk assessment must be undertaken. Okay, ये हम लोग बात कर रहे हैं सारी risk, medium risk की. अब जो low risk आता है हमारे पास, low is take reasonable steps to mitigate and monitor the risk. Institute permanent controls in the long term. Permanent controls may be administrative in nature if the hazard has low frequency, a rare likelihood, an insignificant consequence. Insignificant one. Rare likelihood, again, will that be a 1 or a 5? 1. So 1 times 1. जो रिस्क रेटिंग है या सिवियरिटी है, अगर आपकी 1 आ रही है तो ऑब्वियसली दैट्स अ लो कैटेगरी ऑफ अ रिस्क. जो हमने कलर पिछले स्लाइड में यूज किया था, इट कुड ईदर बी अ ग्रीन और अ ब्लू. आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि आपके ज्यादातर रिस्क उसी कैटेगरी में आए, बिकॉज जो रेड होंगे दैट रियली नीड्स टू बी टेकन केयर ऑफ राइट नाउ. मगर कोशिश इतनी ना करें कि जो रेड है उनको आप क्वालिटेटिवली कहें कि नहीं जी ये रेयरिटी है, ये नहीं होना है. यू गिव इट द राइट लेवल एंड वर्क ऑन इट. वर्क ऑन द रेड सो दैट दे कॉन्सिक्वेंटली मूव डाउन टू द येलोज और इवेंचुअली टू द ब्लू और द ग्रीन कैटेगरी. ओके, अच्छा एक और चीज ये एलिमिनेशन हायरार्की ऑफ कंट्रोल. इसमें इस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट में इन्होंने रिस्क कंट्रोल मेजर्स को भी लिख दिया है. Controls that are identified may be a mixture of the hierarchy in order to provide minimum operator exposure. What is elimination? Eliminate the hazard altogether. Take care of it. Not work on minimization, but elimination of it. Substitution. Provide an alternative that is capable of performing the same task and is safer to use. Engineering controls. Provide or construct a physical barrier or guard. Administrative controls. Develop policies, procedures, practices and guidelines in consultation with employees to mitigate the risk. Provide training, instruction and supervision about the hazard. Personal protective equipment. Personal equipment designed to protect the individual from the particular hazard. ये हैं, ये क्या चीजें हैं, ये हैं रिस्क कंट्रोल्स आपके. अब लेट्स जस्ट फोकस आवर अटेंशन ऑन दिस लिटिल पिक्चर. अच्छा ये चीज याद रखें कि नंबर्स डोंट मैटर. ठीक है, या तो आप अपर लेफ्ट हैंड कॉर्नर से शुरू करें या अपर राइट हैंड कॉर्नर से करें एंड यू कैन मूव द थिंग्स अराउंड. दैट मींस अगर 5 लाइकलीहुड ऊपर है तो 5 कैटेस्ट्रॉफिक विल बी ऑन दैट कॉर्नर. 5 4 3 2 1 चलें और 5 4 3 2 1 चलें. देर विल बी 25 बॉक्सेस या जितने भी आपकी कैटेगरी है जिस तरह से आपने रैंकिंग की है. और हर बॉक्स में अगर कोई नहीं है, फॉर एग्जाम्पल यू नो कोई ना कोई नंबर तो आएगा, राइट. 1 टाइम्स अगर 1 लाइकलीहुड है आपकी और 1 ही आपका इम्पैक्ट है, तो 1 टाइम्स 1 कोई ना कोई रिस्क ऐसा होगा जिसका 1 नंबर होगा. ठीक है, सो पुट दैट जितने भी हैं 1 रेटिंग, पुट काउंट देम अप और उसमें वो नंबर डाल दें, राइट. इस तरह से आपकी एक पिक्चर सी चलेगी एंड यू स्टार्ट ऑफ विद कलर कोडिंग. अगर आपने देना है तो कलर कोडिंग विल बी, अगर 5 times 5 है तो यू कैन एक्चुअली गिव कलर कोडिंग ऑफ ब्लू बीइंग वेरी इनसिग्निफिकेंट, फिर ग्रीन